हेलो एवरीवन वेलकम टू एबीएल एकेडमिक्स अगेन मु आशा करछि आपण माने घरे थिबे और भलरे थिबे। तो आज आम मनुष्यर डाइजेस्टिव सिस्टम विषय डिटेल पढ़ा। तो देख इन मैन डाइजेस्टिव सिस्टम कंसिस्ट ऑफ टू पार्ट्स। तो मनुष्य डाइजेस्टिव सिस्टम रो दुई प्रकार थाए, ठीक अच्छे। डाइजेस्टिव केनाल आउ एसेसरी डाइजेस्टिव ग्लैंड्स। तो डाइजेस्टिव केनाल कौन मुह ठारू कौन मलद्वार पर्यंत जो गोटे रास्ता अच्छी, यहाँ पूरा गोटे रास्ता, ये गोटे रास्ता कहुए डाइजेस्टिव केनाल बा एलिमेंट्री केनाल कहुए, ठीक अच्छे। आउ एसेसरी ग्लैंड्स कौन एसेसरी ग्लैंड्स होची से जो गोटे केनाल अच्छी एलिमेंट्री केनाल बा डाइजेस्टिव केनाल ता सह किछि एक्स्ट्रा पार्ट माने जोड़ी होता है, एक्स्ट्रा अंग माने जोड़ी होता है, ठीक अच्छे। तो सही अंग मान को एसेसरी डाइजेस्टिव ग्लैंड कहुए, ठीक अच्छे। तो देख आम प्रथम जावा एलिमेंट्री केनाल उपरकू। तो देख एलिमेंट्री केनाल। तो फास्ट पॉइंट अच्छी एलिमेंट्री केनाल एक्सटेंड्स फ्रॉम माउथ टू एनस। ताने कौन मुझे कथा कहली किसी टाइम समय पूर्वर जे एलिमेंट्री केनाल कोड को जाए थाए मुह ठार आरंभ कर मलद्वार पर्यंत थाए। एनस माने मलद्वार, माउथ माने मुह। तापर देख नेक्स्ट पॉइंट अच्छी इट इज ऑफ अबाउट 8 to 9 मीटर्स इन लेंथ ऑफ डिफरेंट डायमीटर। तो यहाँ कौन ये जो गोटे केनाल अच्छी मुह ठार मलद्वार पर्यंत गोटे रास्ता ना यहाँ। तो ये रास्ता कौन थाए यार रास्तार लंबा केते 8 ରୁ 9 मीटर, पर्सन टू पर्सन डिफर करे 8 ରୁ 9 मीटर, किंतु मिनिमम थाए 8 मीटर, मैक्सिमम थाए 9 मीटर, ठीक अच्छे। तो यार लेंथ होची 8 ରୁ 9 मीटर। आ यहाँ डिफरेंट डायमीटर थाए। डिफरेंट डायमीटर माने कौन तार जो मोटा तार मोटे यहाँ तार जो चौड़ाटा पाइपर चौड़ाटा सेटा केते थाए अलग अलग जगह अलग अलग थाए। जमीक आम मुहरे टी वाड़ी थाए, तापर आमर गला जगह टी पतला थाए, तापर आमर पाकस्थलीटा चौड़ा टी बेसी थाए, ठीक अच्छे। तो सेमती एका अलग अलग जगह अलग अलग डायमीटर रे तार चौड़ाटा थाए है। पाइप गोटे किंतु कौटू फुली थाए तो कौटू पतला थाए, एमती थाए, ठीक अच्छे। तो नेक्स्ट पॉइंट अच्छी डिफरेंट पार्ट्स ऑफ एलिमेंट्री केनाल आर माउथ, बकल कैविटी, फेरिंग्स, स्टोमाक, स्मॉल इंटेस्टाइन, लार्ज इंटेस्टाइन, एनस। तो यार केतेटा किछि पार्ट अच्छी। मेन पार्ट होची कौन माउथ, माउथ माने मुह, बकल कैविटी माने आमर मुख गहर, ताने मुहर ठीक पछपट को ताने जीभर ऊपर भागटा कौ पर्यंत तंटी पर्यंत जी एरिया अच्छी कहुए बकल कैविटी। फेरिंग्स माने कौन जो आमर श्वासनली आउ कौन खाद्य नली जो डिवाइड होती से जगह कहुए फेरिंग्स। तापर स्टोमाक माने होची आमर पेट, ताने आमर पाकस्थली। स्मॉल इंटेस्टाइन होची आमर क्षुद्रांत्र जोटा कहुए ओडिया आम पढ़ीचे क्षुद्रांत्र। लार्ज इंटेस्टाइन होची बृहदंत्र और एनस होची मलद्वार, ठीक अच्छे। तापर नेक्स्ट अच्छी आमर माउथ। माउथ विषय आम डिटेल पढ़ा नेक्स्ट क्लास रे, ठीक अच्छे। आम विषय अधिक जानापी डिस्क्रिप्शन बॉक्स चेक करूँ। आम यूट्यूब चैनल गुड़िक आम फ्री क्लासेस प्रदान करूँ। आपण आम यूट्यूब चैनल को विजिट करूँ। आम सह जोड़ी हेले आपको कौन मिलूँ ताठार उल्लेख कर दर्शा जाइथिबा भली समस्त सुविधा आम एबीएल एकेडमिक्स ऐप रे उपलब्ध। आपण एबे ही गूगल प्ले स्टोर को जाई आम एप्लिकेशन डाउनलोड करी समस्त सुविधार लाभ उठातु। पुणी देखा गोटे नुआ वीडियो सहित। धन्यवाद।